जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं। आज उनके गाड़ियों का कचूमर बनेगा। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले। अरे बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी लाइफ में पास होना चाहता है मैं आशीर्वाद दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिख दो। अरे इसका तो कचूमर बन गया।